नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फ्री एजुकेशन में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आरआरबी एनटीपीसी के मॉडल पेपर नंबर 25 को सॉल्व करेंगे। इस मॉडल पेपर में हमने जनरल नॉलेज, जनरल साइंस एवं करंट अफेयर्स रिलेटेड मोस्ट इंपोर्टेंट 30 क्वेश्चन को सिलेक्ट किया है और इन 30 क्वेश्चन को हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर पहला क्वेश्चन है, हाल ही में यूआईडीएआई के नए सीईओ कौन बने हैं। तो दोस्तों जितने भी क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लाया हूं, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर जरूर लगाएं कमेंट बॉक्स में। तो यूआईडीएआई के नए सीईओ बन गए हैं पंकज कुमार, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यदि हम बात करें यहाँ पर यूआईडीएआई की, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है। इसका फुल फॉर्म होता है यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना पूछी जाती है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 28 जनवरी 2009 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। तो इतने फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। तो नंबर सेकंड क्वेश्चन है, तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे। तो तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक थे देवेंद्रनाथ टैगोर, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना पूछी जाए कि इसकी स्थापना कब की गई थी, तो 1939 में इसकी स्थापना की गई थी। और जो देवेंद्रनाथ टैगोर हैं, ये रविन्द्रनाथ टैगोर के पिताजी हैं, तो आप इसे याद रखेंगे। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, आकाश में सबसे चमकदार तारा कौन सा है, ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो आकाश में सबसे चमकदार तारा साइरस है, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता की प्रतिमा यानी कि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर स्थित है। तो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो है अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है, यानी कि डी ऑप्शन सही है। देखिए स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो है अमेरिका की सबसे ऊंची मूर्ति है और इसको 1886 में फ्रांस ने अमेरिका के लिए जो है अपनी मित्रता प्रतीक के रूप में भेंट की थी, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के खोजकर्ताओं ने हाल ही में अपने देश में दुनिया की सबसे लंबी नमक की गुफा की खोज की है। तो ये सब दुनिया की सबसे लंबी नमक की गुफा की खोज कहाँ की गई है, ये की गई है इजराइल में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसकी लंबाई यदि पूछी जाए तो इसकी लंबाई जो है वो 10 किलोमीटर है, ठीक है। इसके पहले जो है दुनिया की सबसे लंबी नमक की गुफा कहाँ पर थी, तो इसके पहले जो है दुनिया की सबसे लंबी नमक की गुफा जो है ईरान में थी, तो आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एआईएफएफ के अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल फीफा काउंसिल में शामिल होने वाले कौन से नंबर के भारतीय बन गए हैं। तो ये बन गए हैं पहले नंबर के भारतीय, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से देखिए एआईएफएफ यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष हैं प्रफुल्ल पटेल, ठीक है। और ये फीफा काउंसिल में शामिल होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। और इनका यदि कार्यकाल पूछा जाए कि कब से कब तक रहेगा, तो इनका कार्यकाल 2019 से 2023 तक का रहेगा। अब ये पहले भारतीय बने हैं, इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखना है प्रफुल्ल पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समिति का संबंध बेरोजगारी आकलन से है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये समितियां पूछी जाती हैं। तो बेरोजगारी आकलन से संबंध है दांत वाला समिति का, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। देखिए इसको हम कैसे याद रख सकते हैं कि जब भी हम बेरोजगार, मतलब कोई भी वो बेरोजगार रहता है तो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, चिंता में रहता है, ठीक है, तो उसके दांत बाहर निकल आते हैं। तो दांत वाला समिति का संबंध है बेरोजगारी आकलन से, याद हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर स्वामीनाथन समिति है, तो इसका संबंध है जनसंख्या नीति से। दूसरा लिखा है राजा चलैया समिति, तो इसका संबंध है कर सुधार से। और यहाँ पर सी पर लिखा है सचिन तेंदुलकर समिति, तो इसका संबंध है गरीबी आकलन से, ठीक है, गरीबी आकलन से। तो इसको भी हम कैसे याद रख सकते हैं कि जो सचिन तेंदुलकर थे वो क्रिकेट खेलने से पहले बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लिंकअप करना होगा, जी के जीएस तभी याद रहता है लंबे समय के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में ऐतिहासिक लड़ाई द्वितीय विश्व युद्ध की प्लेटिनम जुबली समारोह मनाया गया। तो ये किस राज्य में मनाया गया, तो ये मनाया गया मणिपुर में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा पॉइंट भारत का दक्षिणी बिंदु ग्रेट निकोबार द्वीप के किस सिरे पर स्थित है। सभी लोग जानते हैं कि जो इंदिरा पॉइंट है भारत का दक्षिणी बिंदु है और ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। तो ग्रेट निकोबार द्वीप के किस सिरे पर स्थित है, तो ये दक्षिणी सिरे पर स्थित है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा। देखिए हम बात कर लेते हैं कि भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है। तो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है वलांगू, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है, तो वो है सर क्रीक, जो कि गुजरात में स्थित है। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो वो है इंदिरा कॉल, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। और भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है, इंदिरा पॉइंट। तो ये सभी फैक्ट आप याद रखेंगे, ये फैक्ट परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं और आपको 1 नंबर मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचआरडी मिनिस्ट्री के द्वारा जारी की गई देश के उच्च शिक्षण संस्थानों की लिस्ट में किस संस्थान को पहला स्थान मिला है।
तो ये मिला है आईआईटी मद्रास को, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यदि हम बात करें कि सेकंड स्थान किसको मिला है, तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ये कहाँ है, बेंगलुरु, इसको जो है सेकंड स्थान मिला है। यदि हम बात करें आईआईटी दिल्ली को, तो इसको थर्ड स्थान मिला है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो एचआरडी है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसर्च डेवलपमेंट, और वर्तमान में जो इसके मंत्री हैं वो हैं श्री रमेश पोखरियाल, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश की सेनाओं के बीच हाल ही में द्विपक्षीय युद्ध अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र किया गया, तो ये किया गया भारत और सिंगापुर के बीच में, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए और पूछा जाए कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया, तो इसका आयोजन किया गया झांसी में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में किस हार्मोन के संचार के कारण वे प्रकाश की ओर झुक जाते हैं, ये क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है। तो पौधों में ऐसा कौन सा हार्मोन का संचार होता है कि वो प्रकाश की ओर झुक जाते हैं, तो वो होता है ऑक्सिन हार्मोन का संचार, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विराट दी मेकिंग ऑफ अ चैंपियन किताब किसके द्वारा लिखी गई, तो ये किताब लिखी गई है दो लोगों के द्वारा, नीरज झा और विधांशु कुमार, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, और पर्याप्त दोनों। अब देखिए विराट कोहली से संबंधित आप लोगों को कुछ फैक्ट याद रखना है कि विराट कोहली कुछ ब्रांड के अभी वर्तमान में ब्रांड एम्बेसडर हैं, ये परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो उबर के ब्रांड एम्बेसडर हैं, अमेरिकन टूरिस्टर के, पंजाब नेशनल बैंक के, गूगल डीओ, ये क्या है, तो एक वीडियो कॉलिंग ऐप है, इसके भी ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो ये विराट कोहली हैं। आपको याद रखना है 1, 2, 3 और 4 चीज़ों के ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली हैं। और विराट कोहली के दो उपनाम है, एक तो उनको चीकू चीकू करके बुलाते हैं, और दी प्रिंस भी इन्हीं का उपनाम है, तो आप ये फैक्ट याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में पहला धातु तत्व क्या है, तो इसमें पहला धातु तत्व है लिथियम, यानी कि ए ऑप्शन सही है, और लिथियम का संकेत होता है Li। यदि हम बात करें लिथियम की, तो लिथियम सबसे हल्की धातु है, और पूछा जाता है कि सबसे भारी धातु कौन सी है, तो ऑस्मियम सबसे भारी धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार 2019 किसने जीता, तो ये 3 लोगों ने जीता है, इन तीनों के आपको नाम याद रखना है, और ये किस खेल से संबंधित है ये याद रखना है। जैसे हम बात करें यहाँ पर महेंद्र सिंह ढिल्लो, तो ये महेंद्र सिंह ढिल्लो जो है एथलीट से संबंधित हैं, ठीक है। दूसरे हैं संजय भारद्वाज, तो ये जो है क्रिकेट से संबंधित हैं। तीसरे हैं रामवीर सिंह खोकर, तो ये कबड्डी से संबंधित हैं। तो इन तीनों के आपको नाम याद रखना है, इसका आंसर हो जाएगा नंबर डी, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टंगस्टन का गलनांक कितना होता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो टंगस्टन का जो गलनांक है वो होता है 3380 डिग्री सेल्सियस, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जो बल्ब का फिलामेंट है वो गलनांक का बना होता है, क्यों बना होता है, क्योंकि इसका गलनांक बहुत ज़्यादा होता है। ये तो हमने पढ़ा था, कितना होता है अब आप ये पढ़ लीजिए, 3380 डिग्री सेल्सियस इसका गलनांक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में फैले हुए दुनिया की सबसे गर्म रेगिस्तान सहारा मरुस्थल में 251 किलोमीटर लंबी सबसे कठिन रेस आयोजित की गई, ये किस देश में की गई ये रेस आयोजित, तो ये की गई मोरक्को में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस रेस में टोटल 800 रेसर ने हिस्सा लिया था, और इस रेस को किसने जीता, तो इसको जीता है KL मोराविती ने। और इस रेस का नाम क्या रखा गया था, यह भी पूछा जा सकता है। तो इस रेस का नाम रखा गया था मैराथन देश साबलेस, ठीक है, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी की सभी आक्रमण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था, तो ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो आक्रमण था वो था सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए महमूद गजनवी ने भारत पर जो है टोटल 17 बार आक्रमण किया था, और जो सबसे महत्वपूर्ण था वो था सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, जो कि 1025 ईस्वी में किया गया था, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया का सबसे पहला लड़ाकू ड्रोन बनाया है जो कि पानी और जमीन में चल सकता है, तो किस देश ने बनाया है, ये बनाया है चीन ने। ये पानी और जमीन दोनों में चल सकता है, और इसका सीधा कंट्रोल सैटेलाइट के माध्यम से किया जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोस्वामी तुलसीदास किसके समकालीन थे, तो गोस्वामी तुलसीदास जो है अकबर के समकालीन थे, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा। गोस्वामी तुलसीदास की कई रचनाएं हैं पूछी जाती हैं। तुलसीदास की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली, हनुमान चालीसा, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, बहुत सारी हैं, ये प्रमुख हैं, आप इनको याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जापान में पहली बार किस भारतीय ने चुनाव जीता है, तो जापान में पहली बार किसी भारतीय ने चुनाव जीता है, उनका नाम क्या है,
पौराणिक योगेंद्र, इनको हम योगी भी बोलते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इन्होंने जो है 2011 में जापान की नागरिकता ली थी और इन्होंने इस साल 2019 में पहली बार जापान में कोई चुनाव जीता है, तो आप इनका नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे मास्टर दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? तो किसको किया गया है? 3 लोगों को किया गया है। 3 के आप नाम याद रखें। पहले नंबर पे हैं फिल्म निर्माता मधुर भंडारकर, दूसरे नंबर पे हैं मशहूर पटकथा और लेखक सलीम खान, तीसरे नंबर पे हैं बॉलीवुड की मशहूर डांसर हेलेन। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा नंबर डी, उपर्युक्त सभी को। ठीक है, तो आप इनका नाम याद रखें। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पुरस्कार से संबंधित 1 या 2 क्वेश्चन तो आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो मैंने पुरस्कार से संबंधित जो है 2 वीडियो बना दिए हैं, तो आप यदि उनको वॉच कर लेंगे तो 2019 में मिले जितने भी पुरस्कार हैं वो सभी आपके कवर हो जाएंगे। वो आपको यहाँ पे उनकी लिंक मिल जाएगी वीडियो में आई बटन से, तो आप उनको देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसने कहा था? तो ये कहा था अंग्रेज पत्रकार वैलेंटाइन रोल ने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय के दूध का पीला सफेद रंग किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण होता है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, तो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए कैसीन की उपस्थिति के कारण जो है गाय के दूध का रंग कैसा होता है? सफेद होता है। कैरोटीन की उपस्थिति के कारण जो है गाय के दूध का रंग हल्का पीला होता है, और दोनों की उपस्थिति जब होती है तो गाय के दूध का रंग कैसा होता है? पीला सफेद होता है। ठीक है, अब पूछा जाता है कि गाय के दूध में जो है वसा की मात्रा कितनी होती है? तो गाय के दूध में वसा की मात्रा होती है 3.5 से 4%। ठीक है, और भैंस में कितनी होती है वसा की मात्रा? तो भैंस में होती है 7%। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबे समय तक उपवास रखने का सर्वाधिक प्रभाव शरीर के किस अंग पर पड़ता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यदि आप लंबे समय तक उपवास रखते हैं तो उसका सर्वाधिक प्रभाव पड़ेगा गुर्दे पर, यानी कि किडनी पर। तो डी ऑप्शन से हो जाएगा। उपवास रखना बहुत अच्छी बात है, सप्ताह में 1 दिन रखना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि रेगुलर आप 10-10, 15-15 दिन का उपवास रखते हैं, उससे हमारी किडनी पर इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया की क्लेयर पोलोसेक पुरुषों के 1 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में निम्नलिखित में से क्या बनी जिसकी वजह से वह इस क्षेत्र में पहली महिला बन गई? तो थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन हो सकता है। तो क्या बनी थी वो एम्पायर बनी थी, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन से हो जाएगा। एम्पायर बनी थी और इन्होंने ये रिकॉर्ड बना लिया है कि पुरुष वनडे इंटरनेशनल मैच में एम्पायरिंग करने वाली पहली महिला बन गई हैं। इनका नाम आपको याद रखना है। इनका नाम क्या है? क्लेयर पोलोसेक, और ये कहाँ की हैं? ऑस्ट्रेलिया की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबी की स्थापना कब की गई थी? यहाँ से हम कई फैक्टों को देखेंगे जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो सेबी की स्थापना की गई थी 12 अप्रैल 1988 को, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 12 अप्रैल 1988 को इसकी स्थापना की गई थी, लेकिन गैर संवैधानिक निकाय के रूप में। इसको संवैधानिक दर्जा कब मिला? तो इसको संवैधानिक दर्जा मिला था 30 जनवरी 1952 को। संसद ने एक अध्यादेश जारी किया था जिसके माध्यम से सेबी को जो है संवैधानिक दर्जा मिला। अच्छा, संवैधानिक दर्जा मिला, इसके बाद पूछा जाता है कि सेबी का जो है फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया। पूछा जाए कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में इसका मुख्यालय है। और देखिए इसका प्रमुख कार्य क्या होता है? शेयर बाजारों में निवेशों के हितों की रक्षा करना और साथ साथ शेयर बाजार के सभी महत्वपूर्ण कार्यों एवं नियमों का संपादन करना इसका प्रमुख कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पहले भारतीय पहलवान बने जिन्हें अमेरिका के न्यूयॉर्क के मेडिसन स्क्वायर गार्डन में फाइट नाइट में खेलने के लिए अमेरिका कुश्ती संस्था द्वारा बुलाया गया? तो कौन बने पहले भारतीय पहलवान? तो उनका नाम है बजरंग पुनिया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और बजरंग पुनिया किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो ये हरियाणा राज्य से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? तो सिक्के जारी करने के लिए भारत में वित्त मंत्रालय अधिकृत है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट से किस देश की सरकार ने सफाई अभियान के तहत 3000 किलोग्राम कचरा हटाया? तो किसने हटाया है? ये हटाया है नेपाल सरकार ने, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं आपके लिए हमारे प्रीवियस वीडियो से। हाल ही में दुनिया की सबसे लंबी बलुआ पत्थर की गुफा भारत के किस राज्य में खोजी गई?
ठीक है। आपके लिए 4 ऑप्शन भी दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अपने स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और आरआरबी एनटीपीसी की जो सीरीज चल रही है इसमें हम 25 मॉडल पेपर बना चुके हैं। गारंटी से बोलता हूं कि इसमें जितने भी क्वेश्चन रखे जाते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं, परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना बहुत ही ज़्यादा होती है, तो इनको तो आप देख ही लें। ठीक है, तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।